Good morning, students. Now, today's topic of discussion is kinetic theory of an ideal gas or kinetic theory of gases. As the name indicates, kinetic means we have the theory is based upon the temperature, pressure, and the energy of the gases. So now, this kinetic theory of gases was developed by the scientists Clausius and Maxwell. And according to this kinetic theory of gases, as we already know that matter is made up of atoms or molecules, and the molecules of a gas remain in continuous motion, zigzag motion, known as Brownian motion, and the velocity of the molecules depends on the temperature, and using the motion of the molecule in a gas, by taking into account the motion of the molecules in a gas, the various properties of a gas, such as the properties of a gas like pressure, temperature, and energy, can be explained. Hence, this theory is called kinetic theory of gases. So now, for this kinetic theory of gases, few assumptions were made. And the assumptions were, first one was all gases consist of molecules. The molecules are rigid, elastic, spheres, identical in all respects for a given gas and different for different gases. So this was the first assumption. So now the first assumption regarding the kinetic theory of gases was that all gases are having molecules, yani pratyek gas jo hai wo molecules se bani hoti hai. The molecules are rigid, elastic spheres, identical in all respects for a given gas, yani ek gas ke molecules sabhi identical hote hai, lekin wo dusri gaso ke molecules se differ karte hai. This was the first assumption. The second assumption was the size of a molecule is negligible compared with the average distance between the molecules. So second was the size of the molecule. The size of the molecule is negligible. Bahut hi small mana gaya hai as negligible. Size of the molecule is negligible compared to average distance between the molecules. Average distance between the molecules. दो molecules के बीच में जितनी distance है उसके respect में जो molecule का size है वो बहुत ही छोटा है, almost negligible. And the third one was the molecules are in a state of continuous random motion. The molecules are in a state of continuous random motion or zigzag motion. मॉलिक्यूल्स zigzag मोशन में रहते हैं एंड मूविंग इन ऑल डायरेक्शन विद ऑल पॉसिबल वेलोसिटीज एंड दे आर मूविंग इन ए zigzag मोशन एंड दे आर मूविंग इन ए ऑल डायरेक्शन विद ऑल पॉसिबल वेलोसिटीज एंड ड्यूरिंग द रैंडम मोशन द मॉलिक्यूल्स कोलाइड विद वन अनदर एंड विद द वॉल्स ऑफ द वेसल. अब ड्यूरिंग द रैंडम मोशन द मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, कोलाइड करेंगे किससे, कोलाइड विद वन अनदर एंड विद द वॉल्स. द मॉलिक्यूल्स कोलाइड विद वन अनदर एंड विद वॉल्स. ये
वॉल से टकराएंगे और या फिर आपस में एक दूसरे से टकराएंगे ड्यूरिंग द रैंडम मोशन एंड ड्यूरिंग कोलिजन देयर वेलोसिटीज आर चेंज्ड इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। और जब ये कोलाइड करेंगे तो इनकी वेलोसिटी जो है वो चेंज हो जाती है। द कोलिजन्स आर परफेक्टली इलास्टिक एंड फिफ्थ अजम्पशन वाज द कोलिजन वाज परफेक्टली इलास्टिक। तो परफेक्टली इलास्टिक का मतलब कि इसमें जो काइनेटिक एनर्जी है और मोमेंटम जो है वो दैट इज कंजर्व्ड। सो द कोलिजन्स आर परफेक्टली इलास्टिक एंड देयर आर नो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स एंड देयर आर नो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन। बिटवीन मॉलिक्यूल्स यानी मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन नहीं है। दस ऑल इंटरनल एनर्जी ऑफ द गैस इज काइनेटिक। इसका मतलब जितनी भी इंटरनल एनर्जी होगी मॉलिक्यूल्स की दैट विल बी ओनली काइनेटिक एनर्जी। क्यों? क्योंकि ये परफेक्टली इलास्टिक है। इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है? काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहती है और मोमेंटम कंजर्व रहता है। एंड द सिक्स्थ वन इज बिटवीन टू कोलिजन्स ए मॉलिक्यूल मूव्स इन ए स्ट्रेट पाथ एंड बिटवीन टू कोलिजन्स द मॉलिक्यूल मूव्स इन ए स्ट्रेट पाथ विद ए यूनिफॉर्म वेलोसिटी एंड द एवरेज डिस्टेंस कवर्ड बाय ए मॉलिक्यूल बिटवीन टू सक्सेसिव कोलिजन्स इज कॉल्ड मीन फ्री पाथ। तो मीन फ्री पाथ क्या होता है? द एवरेज डिस्टेंस कवर्ड बाय ए मॉलिक्यूल बिटवीन टू सक्सेसिव कोलिजन्स इज कॉल्ड मीन फ्री पाथ। तो ये मीन फ्री पाथ की डेफिनेशन हो गई। द एवरेज डिस्टेंस कवर्ड बाय ए मॉलिक्यूल बिटवीन टू सक्सेसिव कोलिजन्स कोलिजन्स इज कॉल्ड, ये क्या कहलाता है? मीन फ्री पाथ। यानी मीन फ्री पाथ क्या है? इट इज द एवरेज डिस्टेंस कवर्ड बाय ए मॉलिक्यूल बिटवीन टू सक्सेसिव डिसीजन। एंड द सेवंथ एर्थ इज द कोलिजन्स आर ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस। यानी इस कोलिजन्स जो कैसे है? कोलिजन्स जो है वो आर इंस्टेंटेनियस। कोलिजन्स आर इंस्टेंटेनियस एंड द टाइम ड्यूरिंग विच ए कोलिजन लास्ट इज नेग्लिजिबल एज कंपेयर टू द टाइम ऑफ द फ्री पाथ बिटवीन द मॉलिक्यूल्स एंड इन स्पाइट ऑफ मॉलिक्यूलर कोलिजन्स द डेंसिटी रिमेन्स यूनिफॉर्म थ्रू आउट द गैस। और जो डेंसिटी है वो गैस की कोलिजन्स होने के बावजूद भी जो वो डेंसिटी सेम रहती है। यानी डेंसिटी ऑफ गैस रिमेन्स सेम। सो दीज नाइन अजम्पशंस वर मेड बाय द मेड रिगार्डिंग द काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस।
Now, how does a gas exert pressure? Now, the next point is pressure of an ideal gas. यानी आइडियल गैस का प्रेशर जो है वो कितना होता है या कैसे प्रेशर एग्जर्ट करती है गैस या हाउ डज ए गैस एग्जर्ट प्रेशर यानी कोई भी गैस प्रेशर कैसे एग्जर्ट करती है. सो वी विल सी द प्रेशर ऑफ एन आइडियल गैस. नाउ अकॉर्डिंग टू काइनेटिक थ्योरी द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए गैस आर इन ए स्टेट ऑफ कॉन्टिन्यूस रैंडम मोशन एंड दे कोलाइड विद वन अनदर एंड ऑल्सो विद द वॉल्स ऑफ द वेसल. तो जिस भी कंटेनर में मान लीजिए ये कोई कंटेनर है और इसमें ये गैस रखी है तो ये जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं तो ये मॉलिक्यूल्स हमेशा जो है वो रैंडम मोशन में रहते हैं तो ये आपस में कोलाइड करते हैं और दूसरा कोलाइड करते हैं वॉल से. ये कंटेनर की वॉल से भी जो है वो कोलाइड करेंगे एंड दे कोलाइड विद वन अनदर एंड ऑल्सो विद द वॉल्स ऑफ द वेसल. व्हेन एवर ए मॉलिक्यूल कोलाइड विद द वॉल जब भी कोई मॉलिक्यूल इस वॉल से कोलाइड करता है देन इट रिटर्न्स विद ए चेंज मोमेंटम एंड एन इक्वल मोमेंटम इज ट्रांसफर टू द वॉल यानी देन इट कम्स बैक इट रिटर्न्स विद अ चेंज मोमेंटम. तो ये जैसे ही इससे टकराएगा ये वापस हो जाएगा तो जितना मोमेंटम ये वॉल से वॉल को देगा उतना ही वॉल जो है वो मोमेंटम इसको देगी मॉलिक्यूल को. क्यों? क्योंकि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम है बिकॉज ये हमने एजम्पशन लिया है कि ये जो इलास्टिक कोलिजन है तो इसमें मोमेंटम और एनर्जी दोनों कंजर्व रहती है. तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन और सेकेंड न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से हम जानते हैं कि द रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ मोमेंटम टू द वॉल इज इक्वल टू द फोर्स एग्जर्टेड ऑन द वॉल यानी रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज इक्वल टू द फोर्स. सेकेंड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है कि रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम मोमेंटम इज इक्वल टू फोर्स. तो ये क्या होता है ये सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है कि रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज इक्वल टू द फोर्स. तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम और ट्रांसफर ऑफ मोमेंटम टू द वॉल इज इक्वल टू द फोर्स एग्जर्टेड ऑन द वॉल. तो जितना चेंज ऑफ रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम होगा उसी फोर्स से जो है वो वॉल उसी फोर्स से जो है वो वॉल पे ये कोलाइड करेगा यानी वही फोर्स जो है वो वॉल पे ट्रांसफर होगा. सिंस द लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कोलाइड विद द वॉल ए स्टडी फोर्स इज एग्जर्टेड ऑन द वॉल. तो क्योंकि बहुत सारे मॉलिक्यूल जो है वो इस वॉल से टकराते हैं तो वो सारे मॉलिक्यूल्स का फोर्स जो है वो वॉल पे ट्रांसफर होगा एंड द फोर्स एग्जर्टेड पर यूनिट एरिया ऑफ द वॉल इज द प्रेशर एंड फोर्स पर यूनिट प्रेशर क्या होता है प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया एंड दिस फोर्स एक्टिंग पर यूनिट एरिया ऑन द वॉल इज नोन एज प्रेशर. हेंस द गैस एग्जर्ट प्रेशर due to the continuous collisions of its molecules with the walls of the vessel. तो ये क्या होता है ये जो pressure exert करती है gases ये due to the continuous motion of the molecules and due to the motion of the continuous motion of the molecules they collide with the walls of the vessel and they exert pressure on the walls. So this is the reason behind the pressure of an आइडियल गैस और हाउ डज ए गैस एग्जर्ट प्रेशर. नाउ एक्सप्रेशन फॉर प्रेशर एग्जर्टेड बाय ए गैस दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. नाउ द टॉपिक इज एक्सप्रेशन फॉर प्रेशर एग्जर्टेड बाय ए गैस. सो नाउ वी विल डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर द प्रेशर एग्जर्टेड बाय ए गैस. सो नाउ कंसीडर एन आइडियल गैस एनक्लोज्ड इन ए क्यूबिकल वेसल. द फिगर शोज This figure shows that a gas is enclosed in this cubical vessel. So this is a cubical vessel. Suppose this is a cubical vessel and a gas is enclosed in this vessel. Suppose the sides of the cube are parallel to the coordinate axis and we are supposing that the sides are parallel to the
coordinate axis, this is y axis, this is z axis, and this is x axis. This is y axis, this is z axis, this is x axis, and they are parallel to the coordinate axis as shown in the figure. Now let n be the number of gas molecules per unit volume. Small n jo hai wo, that is the number of gas molecules per unit volume. Small n is equal to number of gas molecules per unit volume. Per unit volume. And m be the mass of each molecule. M kya hai? Agar mass of each volume hai. Each molecule. Mass of each molecule. अगर m जो है वो मास है ईच वॉल्यूम का, ए मॉलिक्यूल मूविंग विद वेलोसिटी. अच्छा, अगर कोई मॉलिक्यूल, ये मॉलिक्यूल है, वो अगर vx, vy और vz वेलोसिटी, अगर हम ये v वेलोसिटी से अगर आ रहा है तो इसको हम तीनों डायरेक्शन में तोड़ देंगे, यानी vx, vy और vz. ये अगर वेलोसिटी ऑफ द मॉलिक्यूल क्या है, वेलोसिटी ऑफ मॉलिक्यूल, अगर v वेलोसिटी है, मान लिया v वेलोसिटी है, तो इसकी vx विल बी द वेलोसिटी इन x डायरेक्शन, vy विल बी इन y डायरेक्शन, एंड vz विल बी द वेलोसिटी इन द z डायरेक्शन. एंड द एरिया इज a. सपोज एरिया जो है वो दैट इज a, ये जो वॉल का जो जहां पे ये टकरा रहा है, दिस इज एरिया a. a इज द, a इज इक्वल टू एरिया, एरिया ऑफ द वॉल. एंड एज द कोलिजन इन इलास्टिक, सपोज कोलिजन जो होता है, यानी ये मॉलिक्यूल जो है वो इस वॉल से टकरा है जिसका एरिया ए है, और वी वेलोसिटी से आ रहा है जिसकी तीनों डायरेक्शन में एक्सिस में अगर हमने तोड़ दे तो वी एक्स, वी वाई, वी जेड वेलोसिटी हो गई. तो क्या होगा, कोलिजन जो इलास्टिक है तो मॉलिक्यूल रीबाउंड विद द सेम वेलोसिटी. तो ये मान लीजिए वॉल से टकरा है यहां से, तो इट विल रीबाउंड, ये रीबाउंड हो जाएगा विद द सेम वेलोसिटी. And the y and z components of the velocity do not change. तो इसके y देखिए, ये जैसे ये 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 vx है, ये v velocity है, v velocity से टकराया और ये rebound हुआ, तो ये vx हो गया, ये vy हो गया. और ऐसे ही अगर ये टकराएगा तो ये जो ये vx जो है वो ये minus vx हो जाएगा, क्योंकि vx से ये opposite direction में है, लेकिन vy और vz दोनों same direction, vy और vy same direction में है, और vz और vz सेम डायरेक्शन में. तो खाली डायरेक्शन जो चेंज होगी वो vx की होगी. तो जो आफ्टर कोलिजन जो वेलोसिटी क्या हो जाएगी इसकी, आफ्टर कोलिजन वेलोसिटी जो हो जाएगी इसकी माइनस के vx और vy एंड vz, ये आफ्टर कोलिजन दिस विल बी द वेलोसिटी. नाउ बाय द कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, द मोमेंटम इंपार्टेड टू द वॉल इन ईच कोलिजन. तो मोमेंटम क्या होगा, मोमेंटम विल बी एमवीएक्स प्लस एमवीएक्स माइनस माइनस एमवीएक्स, एंड दिस विल बी टू एम वीएक्स. तो टोटल मोमेंटम क्या हो जाएगा, तो चेंज इन मोमेंटम कितना हुआ, चेंज इन मोमेंटम इनिशियल माइनस फाइनल, तो एमवीएक्स माइनस माइनस एमवीएक्स इक्वल टू टू एमवीएक्स. एंड इन स्मॉल टाइम इंटरवल डेल्टा टी, अगर मान ली जाए डेल्टा टी जो है वो स्मॉल टाइम लगा इसका, सो ऑल दोज मॉलिक्यूल्स विच इन विद इन वीएक्स डेल्टा टी फ्रॉम द वॉल ऑफ एरिया ए विल हिट द वॉल, सो दैट इज द मॉलिक्यूल्स विच लाई इन द वॉल्यूम डेल्टा वीएक्स, ए डेल्टा वीएक्स. वॉल्यूम क्या हो जाएगा, एरिया ए, और जो एरिया इन द वॉल्यूम ए वी एक्स डेल्टा टी ओनली विल बी हिट द वॉल इन टाइम डेल्टा टी. ऑन द एवरेज हाफ ऑफ द सच मॉलिक्यूल्स आर मूविंग टुवर्ड्स द वॉल एंड द अदर हाफ अवे फ्रॉम द वॉल. तो इसमें फर्स्ट हाफ जो टाइम लगेगा वो टुवर्ड्स द वॉल मूव करेंगे, और जो सेकेंड हाफ में अवे फ्रॉम द वॉल. Therefore, number of molecules hitting wall of area A in time delta t. So, number of molecules hitting क्या होंगे?
number of molecules. So now the number of molecules hitting walls of area A in time delta t is equal to half A Vx delta t into n. So n is the number of molecules per unit volume, and this area into velocity. Area into velocity, this velocity into time is the distance, and distance multiplied by area is equal to volume, और volume में number of molecules per unit volume का multiply कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा total number of molecules hitting wall of area A. Now total momentum transferred to the wall in time delta t delta p के बराबर होगा, and delta p क्या है 2m vx into ये जितने number of molecules होंगे half a vx delta t into n. Now force, तो force क्या होगा rate of change of momentum. So delta p upon delta t अगर कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा 2 से 2 cancel, n से n cancel हो जाएगा, वो t से t cancel हो जाएगा. So यहाँ n m vx square into a. So now force exerted on wall A is coming out to be n m vx square into a. But we know that pressure is equal to force upon area, and we have already calculated the force. So when it is divided by a, we will get the pressure. So pressure on the wall is equal to F upon A is equal to this divided by A. So A will cancel and this will come out, pressure will come out as N M Vx square. So as molecules move with all directions, different directions, then we can replace Vx square as Vx square bar, yani mean of the velocity square. So now P is equal to this pressure P will be equal to N M Vx square bar. Now by symmetry जो velocity होगी वो x direction में, y direction में, z direction में, वो तीन जो तीनों direction में जो molecules जाएंगे उनकी velocity same होगी क्योंकि symmetry बताती है. So vx square bar vy is equal to vy square bar is equal to vz square bar is equal to 1 by 3 vx square bar plus vy square bar plus vz square bar. So now this will come out as p is equal to 1 by 3 n m v square bar. This can be written as 1 by 3 V square bar. So, and we know that density is equal to mass upon volume, and this rho is equal to Nm upon 1 is equal to Nm. So, replace this Nm by rho, we will get this P is equal to 1 by 3 rho V bar square. So, this is P. This is P. This is rho. And this is the expression for pressure exerted by the gas. Thank you very much.